हाउ आर यू फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल। मैं हूँ फार्मासिस्ट साइदुल इस्लाम मेडिक। मेरा चैनल में आप सभी की बहुत ही स्वागत है। अगर जिन लोग मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो अभी से अभी सब्सक्राइब कर ले, ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आसानी से मिल सके। तो फ्रेंड, हम आपको बतलाएंगे इस वीडियो में मैपसेप देर एमजी इंजेक्शन के बारे में। तो सबसे पहले एक बात बताओ, मेरा हिंदी कहने में अगर कोई गलती हो जाए तो मुझे माफ़ कीजिए, क्योंकि मेरा हिंदी थोड़ा कम आती है। तो फ्रेंड, हम इस वीडियो में बताने वाला हूँ इस इंजेक्शन का ये साइड इफ़ेक्ट, कॉम्बिनेशन एंड यूज़ के बारे में। तो सबसे पहले हम इसके फार्मूला पर नज़र डालेंगे। इसके अंदर जो फार्मूला है वो है सेप्ट्रोक्सिन एंड सल्बक्टम। तो हम फ्रेंड इसका कंटेंट में नज़र डालेंगे। इस बावेल कंटेन सेप्ट्रोक्सिन 1000 mg एंड सल्बक्टम 500 mg, यानी कि एक एम्पुल के अंदर सेप्ट्रोक्सिन 1000 mg एंड सल्बक्टम 500 mg डाला हुआ है। ये एक एंटीबायोटिक इंजेक्शन है। ये इंजेक्शन मेनली काम आती है बैक्टीरियल इन्फेक्शन के लिए। अगर आपका शरीर में किसी भी तरह बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, जैसे कि स्किन में कोई भी इन्फेक्शन या कान में इन्फेक्शन, कान में कोई घाव हो गया या गला में कोई इन्फेक्शन हुई है, टॉन्सिलाइटिस हो, तो भी इस इंजेक्शन को ज़रूर इस्तेमाल करें। बहुत ही अच्छा इंजेक्शन है। अगर आपका खांसी है या बुखार है, निमोनिया वगैरह खांसी या टाइफाइड फीवर, तो इस इंजेक्शन को ज़रूर इस्तेमाल करें। ये बहुत ही अच्छा इंजेक्शन है। तो ऐसा प्रॉब्लम जब हमारा शरीर में होता है, जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर हमको ऐसे इंजेक्शन लगवाते हैं। ये बहुत ही अच्छा एंटीबायोटिक इंजेक्शन है। अगर आपका यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हुई है, मतलब पेशाब की कोई भी प्रॉब्लम हो या इन्फेक्शन हो, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के लिए वो इस्तेमाल बहुत ही अच्छा है इस इंजेक्शन को। ये बहुत ही अच्छा इंजेक्शन, एंटीबायोटिक इंजेक्शन है। तो फ्रेंड, अगर आपका स्किन में कोई भी प्रॉब्लम हो या स्किन में कोई इन्फेक्शन हो तो भी इस इंजेक्शन को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड, जो सेप्ट्रोक्सिन एंड सल्बक्टम है, ये बहुत ही अच्छा साल्ट है बैक्टीरियल इन्फेक्शन के लिए। ये बैक्टीरिया को मारने के लिए अच्छा रोल रखती है। तो फ्रेंड, हम इसका डोज का बात करेंगे तो ये ओनली IM और IV यूज़ है, यानी कि IV का मतलब इंट्रावेनस और IM का मतलब इंट्रामस्कुलर। ये 1.5 ग्राम का इंजेक्शन है। ये एडल्ट इंजेक्शन, ये इस इंजेक्शन IV यूज़ करना बेहतर होगा। IV मतलब इंट्रावेनस देना बेहतर होगा, अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको। इस इंजेक्शन के साथ एक डेक्सोना या डेगाडन इंजेक्शन इसके अंदर जोड़े तो इस इंजेक्शन का जो काम है कई गुना बढ़ जाएगा। इसलिए एक डेक्सामेथासोन इंजेक्शन इसके अंदर मिक्स कर ले। तो इस इंजेक्शन 12 घंटा मतलब 12 आवर में एक बार दे सकते हैं, दिन में एक बार। अगर प्रॉब्लम ज़्यादा हो तो दिन में 2 बार दे सकते हैं, डॉक्टर की सलाह से ले। इस इंजेक्शन लगवाने से आपका थोड़ा भी साइड इफेक्ट नज़र में आ सकते हैं, जैसे कि एब्डोमिनल पेन, लॉस ऑफ एपेटाइट, वोमिटिंग, ड्राई माउथ, पेट में गैस, थोड़ा साइड इफेक्ट भी हो सकती है। अगर आपका बुखार है तो भी इस इंजेक्शन 5 से 6 इंजेक्शन लगातार ले, दिन में एक बार। खांसी, निमोनिया वगैरह खांसी हो तो भी इस इंजेक्शन 6 से 7 इंजेक्शन लगाए, दिन में एक बार। इस इंजेक्शन भोजन की बात इस्तेमाल करें। इस इंजेक्शन बच्चों में सेफ नहीं है, ये एडल्ट इंजेक्शन है। इस इंजेक्शन खरीदने से पहले एक्सपायरी डेट चेक कर ले। ये मेडिसिन उतनी समय और उतनी मात्रा तक ले जो अपना डॉक्टर ने बताया है। ये इंजेक्शन लेने से पहले अपना डॉक्टर या फार्मासिस्ट से सलाह ज़रूर लें। इस इंजेक्शन को लॉन्ग टाइम यूज़ ना करें। ये व्हाइट मेपल फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। एक एम्पुल की कीमत, एक इंजेक्शन की कीमत 103 रुपये 60 पैसे। ये इंजेक्शन सेफ और सस्ता भी है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें और शेयर करें, ताकि आपको फ्रेंड भी जान सकते हैं इस इंजेक्शन के बारे में। तो फ्रेंड, आज इतने हैं। मैं मिलूँगा अगला कोई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, ऑल द बेस्ट।